हाय यूट्यूब फ्रेंड्स, मैं पीसीबी एनएसएस इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से फिर लोगों के सामने 3K का क्लास डी ड्राइवर बोर्ड लेके आज को आप तो थिम्बल देख ही पा रहे हो। छोटा सा ड्राइवर बोर्ड है लेकिन बहुत मस्त है। बात करने से पहले सभी को नमस्ते, नमस्कार, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय सिया राम, जय बजरंगबली। तो फ्रेंड्स, आज जो मैं बात करूँगा क्लास डी 3000 वाट क्लास डी ड्राइवर बोर्ड असेंबली कैसे करोगे, कंपोनेंट्स कैसे फिल करना है, प्रॉब्लम होता है तो क्या क्या प्रॉब्लम होगा, उसका सामना कैसे करेंगे, कैसे बिना आईसी का ऑडियो को चेक करेंगे, इसके बारे में हम जानकारी आप लोगों को देंगे। तो वीडियो को मेरा एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा आप यूट्यूब चैनल के ऊपर देखा कीजिएगा, वॉच कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करिएगा और बाजू में जो बेल का आइकॉन है वो दबा के रखिएगा। जब नया नया वीडियो हम लाते रहेंगे तुरंत आप लोगों को मिले। ओके फ्रेंड्स और अच्छा है लगता है तो कमेंट लाइक शेयर में तो बनता ही है, ये आप लोगों के ऊपर है, आप लोग क्या करोगे नहीं करोगे। जो भी जानकारी है आप लोग कमेंट कर सकते हो, मैं बता दूंगा। हर वीडियो के ऊपर बोलता ही हूँ मैं। तो ज़्यादा उल्टा सीधा बात ना करके मैं सर्किट के ऊपर आ जाता हूँ। ये जो सर्किट आप देख रहे हो मैं क्लोजली दिखाता हूँ, आप देख सकते हो। डिज़ाइन बाय मिस्टर नासिर इंजीनियर और सर्किट को लॉन्च किया एसएससी शाह सर्विस सेंटर। ओके, इसमें कंपोनेंट्स पहले क्या है, ऊपर वाला जो है कनेक्टर है, 4 कनेक्टर इधर लगाते हैं, तो 4 नहीं लगाएंगे आप 3 लगा सकते हो। ये 2 है ग्राउंड के लिए, ये है स्पीकर टर्मिनल के लिए, ये जो जगह है इंडक्टर कोर के लिए। यहाँ पर 10 ohms 2 वाट रेजिस्टेंस डालना है। यहाँ पर आपको 104 पीएफ दिखेगी, मैं क्लोज दिखाता हूँ, देख लीजिए पूरा अक्सर आपको दिखता है। ये नहीं, इसके अंदर कोई फेक चीज़ है, कोई फेक चीज़ नहीं है। बहुत मस्त सर्किट है, बहुत अच्छा रिस्पांस है और बढ़िया क्वालिटी लेके चलता है। ठीक है, ये 1K5 रेजिस्टेंस है 5 वाट में। ये यहाँ पर FR307 डायोड है, अल्ट्रा फास्ट डायोड है। यहाँ आप 460 भी लगा सकते हो। यहाँ पर 770 mmD 100 वोल्ट, 220 mmD 100 वोल्ट आप लगा सकते हो। यहाँ पर मैं एक बात बोल देता हूँ, यहाँ पर जो 474 275 वोल्ट का जो पीएफ कैपेसिटर है, इसके जगह में आप 105 लगाइएगा, सबसे अच्छा काम करती है। 105 आप लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पर 220 2 kV का लगाना होगा, यहाँ पर 220 2 kV का लगाना होगा। यहाँ पर 22 ohms और यहाँ पर 22 ohms, 2 जगह में 22 ohms रेजिस्टेंस लगती है और 2 जगह में आपका 220 1 kV का पीएफ लगता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको 684 देखने को मिलेगी, मैं काफ़ी बोर्ड में यूज़ करता हूँ। तो 684 275 से लेकर 450 वोल्ट तक मिलता है, वो आप लगा सकते हो। मॉसफेट के बारे में तो यहाँ पर हमने बता ही दिए। आप कोई भी एन चैनल लो वाट से लेकर हाई वाट मॉसफेट आप लगा सकते हो। और इसके जगह में जहाँ पर गेट के अंदर जो यहाँ पर 5819 डायोड है और उसके बाद यहाँ पर 47 ओम रेजिस्टेंस है। इसके जगह में 47 ओम्स भी चलेगी, 100 ओम्स भी। आप मानो हाई वोल्ट में चलाते हो, जैसे कि यहाँ पर हमने मेंशन कर दिया है 85 वोल्ट, ये तो 85 वोल्ट तक आप 47 ओम्स दे सकते हो। उसके ऊपर वोल्टेज लेते हो तो यहाँ पर आप वोल्टेज रेजिस्टेंस को चेंज करना है,
ठीक है। यहाँ पर आप 100 ओम्स रेजिस्टेंस लगा सकते हो। ये 4K7 है। यहाँ पर भी आप देख सकते हो सारे जो रेजिस्टेंस है 1 2 3 4, यहाँ पर आपको 100 ओम्स करके लगाना होगा, ठीक है। और BD 3940 है, BD 3940 है। यहाँ पर भी आपको जो 4148 डायोड है, इसके जगह में आप 4148 भी लगा सकते हो। तो मैं बोलूँगा 4148 स्विचिंग डायोड है, इसके जगह में आप ये वाला डायोड डालते हो तो बहुत बढ़िया काम करेगी। ये अल्ट्रा फास्ट डायोड होती है, ठीक है। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी 10 ओम्स रेजिस्टेंस। यहाँ पर आपको 10 ओम्स नहीं लगाना है, यहाँ पर आपको थोड़ा ज़्यादा वैल्यू का रेजिस्टेंस लगाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप 47 ओम्स या 100 ओम्स रेजिस्टेंस लगाना होगा, ओके। तो बाकी जैसे यहाँ पर आप जो 4.7 ओम्स रेजिस्टेंस देखते हो, यहाँ पर आप 10 ओम्स लगा सकते हो, लगाने से फ़ायदा ज़्यादा है। और यहाँ पर भी क्योंकि ये वोल्टेज बाईपास करती है, यहाँ से जो 12 वोल्ट हम लोग बाइसिंग वोल्टेज देते हैं ना, तो ये यहाँ इधर बाईपास करता है सर्किट को ऑन करने के लिए। MUR 860 के जगह में ये जो रेजिस्टेंस है, यहाँ पर भी जो 4.7 ओम्स है, यहाँ पर भी आपको 10 ओम्स रेजिस्टेंस डालना होगा। ये एक और ये दो, ठीक है। बाकी जैसा है नीचे की तरफ सब ठीक ठाक है, एकदम बढ़िया तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी, कोई प्रॉब्लम इशू नहीं है। और ये 85 से लेकर 110 वोल्ट तक आप बहुत 85 वोल्ट भी बहुत अच्छा काम करती है, 110 वोल्ट पे भी बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है। तो इसके अंदर मानो प्रॉब्लम इसके नहीं, कोई भी क्लास डी सर्किट को मैंने बहुत सारे सर्किट हमने काम किया, तो काम करने के दौरान मैंने जो फेस किया, फेस मतलब कि बहुत सारे लोगों का जो सामान हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आई थी, जो मैक्सिमम PCB के अंदर जला हुआ था। जला हुआ किस लिए था, तो मैं एक बात कर देता हूँ। जो मैक्सिमम क्लास डी बोर्ड के अंदर पावर फॉल्ट हो जाती है, तो यहाँ पर जब आप फ्यूज़ देख रहे हो, ये 2 फ्यूज़ अच्छा लगाना पड़ेगा। और फ्यूज़ भी, ये फ्यूज़ होल्डर है और ये उसके बाद फ्यूज़ आती है। तो फ्यूज़ जब आप लगाओगे मिनिमम 20 एम्पियर का फ्यूज़ लगाना, 15 से 20 एम्पियर, 25 में 30 एम्पियर भी होती है, अच्छा ही है। तो 20 से 25 एम्पियर के अंदर ही मिलती है, मैक्सिमम 30 एम्पियर बहुत कम मिलती है। तो 25 एम्पियर 20 एम्पियर वाला आप अच्छा वाला लगाओगे। मानो यहाँ से कोई भी फ्यूज़ कोई भी कारणवश या कट जाती है, तो उस टाइम आपको क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर जो मिडिल में जो रेजिस्टेंस है, ये काला पड़ जाता है, ये ब्लैंक होना शुरू कर देती है, और उसके बाद धुआं निकलता है। और उस दौरान क्या होगा, मैक्सिमम टाइम 2110 IC कटने का चांस रहता है, नहीं तो ये ट्रांजिस्टर कटेगी, नहीं तो ये ट्रांजिस्टर कटेगी, और मॉसफेट भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो मानो आप इसको नया किसी ने या हमने ही इसको तैयार कर रहा हूँ, तो मेरे पास IC अभी नहीं है, ये IC है। तो इसको कैसे समझूँ कि ये पूरा बोर्ड कंप्लीट करने के बाद सारा कुछ हमने तो लगा दिया, सारा कुछ ठीक ठाक ही है, मैं नया नया कर रहा हूँ, तो इसका ऑडियो मैं कैसे चेक करता हूँ, तो मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले इस IC को मैं खोल देता हूँ, ठीक है। खोलने के बाद इसको मैं सीरीज में करता हूँ। मैं सिंपल तरीके से दिखा रहा हूँ। मानो सभी के पास तो सारा इंतज़ाम नहीं होती है, तो मैं पहले 2110 IC को खोल दिया, और सारे के सारे यहाँ पर जो 5 वोल्ट देखने को मिलती है, इसको भी चेक करना है, इधर भी और इधर सारे वोल्टेज आपको देख लेना है। और इधर भी बीच में यहाँ पर आप देखो 5.6 वोल्ट जेनर है यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है। ये दोनों तरफ आपको देखने को मिलेगी। ये देख लीजिए क्लोजली, मैं लेकर जाता हूँ। यहाँ पर एक 5.6 वोल्ट जेनर है और यहाँ पर एक 5.6 वोल्ट जेनर है, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है।
यहाँ पर ये 2 वोल्टेज जो है ये TLO71 को ऑन करती है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखना है। और अभी मानो आपने पूरा बोर्ड को कंप्लीट कर लिया, तो बोर्ड के अंदर बिना आईसी का ऑडियो आप कैसे चेक करोगे, तो मैं आप लोगों को दिखाई देता हूँ, देख लीजिए। तो ये मैंने ऑन किया, ऑन करने के बाद सारा वोल्टेज आप लोग चेक कर सकते हो। मैं दिखाई देता हूँ फिर कितना वोल्टेज के ऊपर मैं रखा हूँ। ठीक है, तो प्लस वोल्टेज माइनस वोल्टेज, प्लस माइनस वोल्टेज दोनों मिलके कितना होती है, सारा कुछ हमने दिखा दिए। तो फिलहाल इधर भी मैं जो बायसिंग वोल्टेज ली है, तो इधर भी हम दिखा देते हैं, देख लीजिए। यहाँ पर 12 वोल्ट है, ठीक है। तो इसको इधर भी आपको देखना है 5 वोल्ट सही तरह बन रही है नहीं बन रही है, ओके। तो और दूसरा हम इधर से देख लेते हैं एक बार, देख लीजिए। यहाँ पर भी 5 वोल्ट है और बीच में चले जाते हैं, देख लीजिए, ठीक है। तो ये सारा वोल्टेज बन गई है। बनने के बाद मॉसफेट भी हम लोग लगा दी है। लगाने के बाद किसी को पता नहीं है इस तरह कोई, क्योंकि जब तक आप लोग या हम लोग कोई काम नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चलता है कि ऑडियो बना है या नहीं बना है। देख लीजिए, सीरीज लैम्प भी जलेगी और शायद आप लोगों ने लाइट को फॉलो की होगी। और यहाँ तक बिना आईसी का मानो ये जो सेक्शन है, मैं इधर से पूरा दिखा देता हूँ। ये खाली छोड़ के, इस साइड को छोड़ के बाकी जितने भी है बिना आईसी लगा के आप लोग पूरा चेक कर सकते हो। कोई भी क्लास डी के अंदर मानो जहाँ पर ही आपको 2110 आईसी लगा हुआ देखने को मिलती है, 2110 आईसी या CD4049 या TLO71, ये तीनों आईसी लगा हुआ सर्किट, कोई भी सर्किट क्लास डी जितने भी सर्किट है 100 वाट से 50 वाट से लेकर 12,000 वाट तक, वो आपको बिना आईसी का ही ऑडियो इधर आ जाएगा, ओके। इधर नहीं है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं। जब आईसी लगाओगे नीचे के तरफ ऑडियो आ जाती है, उसके बाद इधर CD4049 के पास आ जाता है। फिर मैं और एक बार दिखा देता हूँ, देख लीजिए। आईसी का 8 नंबर, सॉरी 8 नंबर बोला, 1 नंबर पिन में ऑडियो रहती है। क्योंकि जब हम लोग आईसी को इस तरह पकड़ेंगे, इधर मैंने खोल के रखी है सीधा करके, तो ये हो जाता है 1 नंबर पिन, ये वाला पिन हो जाता है 1 नंबर पिन, ठीक है। आप लोगों को मैं दिखाई देता हूँ, देख लीजिए, शायद दिखने को मिलती है। बहुत धुंधली सी हो गया है। देख लीजिए, ओके। तो इस तरह आप लोग बोर्ड को चेक कर सकते हो बिना आईसी का, जो आज तक शायद ही कोई यूट्यूब चैनल के ऊपर इस तरह बताई है। क्योंकि हर कुछ एक ही बार में बताना पॉसिबल नहीं होती है, काफ़ी बार हम भूल जाते हैं। भूल जाने के कारण क्या है कि लंबी चौड़ी बात हो जाती है, तो उस टाइम बहुत कुछ भूल जाता हूँ, तो उस टाइम सारा कुछ बताना पॉसिबल नहीं होती है। तो जब भी कोई काम मैं मानो फ्री माइंड में करता हूँ, तो कुछ कुछ बातें जो है आप लोगों से शेयर कर लेता हूँ। और जब मैं इसके अंदर आईसी लगाऊंगा, आप लोगों को मैं दिखाई देता हूँ, आईसी लगा के गाना भी प्ले कर दूंगा।
IC हमने बैठा दिया है। तो PCB की क्वालिटी क्लैरिटी आप देख सकते हो, एकदम मस्त, ठीक है, साफ़ सुथरी लिखाई और सारा कुछ आपको दिख, शोल्डर ट्यूनिंग है। और इसका जो कॉपर है, आप हाथ में लोगे तो पता चलेगा हाँ इधर कॉपर है, ठीक है। और भी अच्छा हो सकती है, लेकिन PCB बहुत महंगा हो जाता है, ऐसी बात नहीं है नहीं होने का। तो इसके बारे में जो भी बात था शायद ही मैं कुछ हद तक आप लोगों के साथ शेयर किया। और कंपोनेंट्स के बारे में तो मैं सब कुछ बता ही दिया। और इसके कोई भी क्लास D के अंदर जो भी कोई फॉल्ट आता है, कहाँ से फॉल्ट होता है, क्या फॉल्ट होती है, उसके बारे में थोड़ा बहुत हमने जानकारी आप लोगों को देते गए। और मान्य और भी कुछ जानना है और भी कुछ बोलना है, हाँ, तो आहिस्ता आहिस्ता मैं हर वीडियो के अंदर कुछ ना कुछ बताते चलूँगा, आप लोगों को सिखा दूँगा कैसे क्या करना है ना करना है। ऐसे तो क्लास D बोर्ड बहुत मस्त है, जो भी कुछ बोले इसके अंदर बेस नहीं है, ये है फलाना है ठिकाना है, लेकिन सबसे बड़ी जो रोल है, मैं एक ही बात बोलूँगा, आप लोगों को सही चीज़ ख़रीदना होगा, ओरिजिनल ही चीज़ ख़रीदना होगा, तब जाके आप क्लास D बोर्ड को कर पाइएगा, नहीं तो नहीं होगा। सबसे क्लास D जो बोर्ड बनने के लिए जो चीज़ सबसे वाइटल होती है, कुछ चीज़ें ऐसी ऐसी चीज़ है, जैसे कि मॉसफेट होता है और IC होती है, इंडक्टर कोर होता है, उसके बाद कुछ कंपोनेंट्स ऐसी है कि जो जो उसके अंदर आपको लगाना ज़रूरी है, ठीक है। और जब तक आप सही मायने में नहीं लगाओगे वो काम नहीं करेगा, ओके। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। हम लोग तो काम करते ही हैं, जो भी जानकारी होता है आप लोगों के साथ मैं तो शेयर करता ही रहता हूँ। और हीट सिंक भी अच्छा लगाना होगा, कंजूसी नहीं करना है। जब भी कोई चीज़ आप लोग या हम लोग बनाते हैं तो अच्छा करने की कोशिश करते हैं, तो जितना अच्छा आप करोगे आपको अच्छा रिस्पांस मिलेगा। आप कंजूसी करोगे तो आप ही का चीज़ ख़राब होगा, ठीक है। तो ये था आज का बात, जैसे कि सर्विस के बारे में, कंप्लेंट्स के बारे में, हमने सारे जानकारी जो है वोल्टेज के बारे में, हमने यहाँ कितना वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाया आप लोग तो जानते ही हो, देखे होंगे। तो 40 का है और 60 वोल्ट DC बनता है। उसके इसके ऊपर मैं 110 वोल्ट भी दे दूँगा तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम इशू नहीं है, लेकिन 3000 वाट आउटपुट आप लोग को मिलेगा। 2500 वाट आउटपुट ले ही सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके लिए, लेकिन मॉसफेट आपको अच्छा लगाना पड़ेगा तब जाके मिलेगा, नहीं तो नहीं होगा। इसके अंदर सारा टाइमर IC भी लगा हुआ है, मैं दिखाई देता हूँ इसके बारे में, फिर बोल ही देता हूँ। यहाँ पर भी आप देख सकते हो, इसके अंदर 2 प्रोटेक्शन काम होता है, एक ओवर गेन का और एक OCP का, और एक शॉर्ट सर्किट का, ठीक है। सो शॉर्ट सर्किट होती है तो भी बंद हो जाएगा, और ओवर गेन होती है तो भी बंद हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों काम हर क्लास D बोर्ड के अंदर होता है, ऐसी बात नहीं है नहीं होगा, तो होता ही है, क्योंकि सब कुछ एक ही बार में एक ही वीडियो के ऊपर बताना, ऐसे तो मेरा वीडियो काफ़ी लंबा ही होता है, आप लोग जानते ही हो। तो बात नहीं करूँगा, सही तरह नहीं बताऊँगा, आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगा, आप लोग नहीं जान पाओगे। जब आप मैक्सिमम लोग अपने हाथों से करने की कोशिश करती है तो बहुत कुछ छूट जाता है, बोलना इम्पॉसिबल नहीं होती है, तो बीच बीच में भूल जाते हैं, जो भी है। तो आज का जो बातचीत था, मैंने जल्दबाजी में कुछ भूल गया हो तो आप लोग कमेंट करिए, मैं सबका रिप्लाई दूंगा। आप आप लोग कॉल भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके लिए। थोड़ा हाँ, मेरा फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ दिन से मैं देख रहा हूँ, नेटवर्क इशू हो या फ़ोन का ख़राबी। फ़ोन तो मैंने नया ख़रीदा, लेकिन देख रहा हूँ कि सुनाई कम देती है, तो बाद में मैं फ़ोन चेंज करूँगा। तो फ़िलहाल मैं टेस्टिंग के ऊपर जाता हूँ, ओके। Cleared.
আমার প্রথম স্নো। বাইরে আয় না। কি করে? 10 বার লোশন লাগিয়ে নিয়েছি জানিস?
you're so. तो साउंड हमने आप लोगों को सुना दी है। साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी क्या है, आप लोग कमेंट करिए, कमेंट करके बताइए। जो भी जानकारी है क्लास डी तरीके के बारे में जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। और भी कुछ जानना है, कुछ पूछना है, आप लोग कॉल करके पूछ सकते हो, जान सकते हो। फिलहाल पीसीबी एंड एसएससी इलेक्ट्रॉनिक्स को इजाज़त दे, हम विदा लेते हैं आप सभी लोगों से। जाने से पहले सभी को नमस्ते, नमस्कार, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय सिया राम, जय बजरंगबली। और देश हित में तो जय हिंद बनता ही है। जय हिंद, वंदे मातरम।